किछि दिन पूर्वरु जंगलरे खाद्यर बहुत अभाव थाए से जंगलर सब पक्षी माने चिंतारे पड़ी जाती हेले से जंगल गोटे चिल रो थाए तार गोटे आंब गछ थाए आउ से आंब गछरे बहुत आंब होइथाए हेले से दुष्ट चिल कहारी की भी गोटे आंब खाइबा को दिए ना आउ से जंगल मीनु चढ़े ता पसारे मन दुख कर बसी थाए जदि जंगल परिस्थिति हम ताहले मु खाद्य कोठु आनिबी एमिति रे मु कालीठु किछि भी खाइनी जदि मु न खाए ताहले त मु मरि जिबी आउ सेई समय रे से चिल्लाटी ता घरु को जाउ थाए हटा से चिल्लर चश्मा गोटिए चढ़ै बसा उपरे पड़ी जाए अरे ए कोन मु चश्माटा कोठु गळी पड़िला मु बिना चश्मा रे केमिति मु घर को जिबी मते त किछि देखा जिवनी जाउची धीरे धीरे उड़ी उड़ी मो घर पाख को चली जिबी किछि समय परे मीनू चढ़ी देखे ता बसारे गोटे चश्मा पड़ी अरे ए चश्माटा तो चिल्लो दीदी कर जाउची ए चश्माटा को चिल्लो दीदी की दे देबी एमिति रे चश्माटा तो मोर किछि काम रे आसीबनी हेले चिल्लो दीदी की बिना चश्मा रे चम्मा भी देखा जायनी ता परे मीनू चढ़ी से चश्मा टी को नै चिल्लो पाख को चली जाए के मो घर पाखरे मो आंबो चोरी करबा को केही आसी ना त नाही नाही चिल्लो दीदी तमो आंबो चोरी करबा को केही भी आसी ना हंदी मो मीनू चढ़ी तमो को तो मो चश्मा फेरै देबा पे आसी थिली चश्मा दे दे मीनू चढ़ी बिना चश्मा रे त मते किछि भी देखा जायनी एई निया दीदी तमो चश्मा तमो को बहुत बहुत धन्यवाद मीनू चढ़ी मो तो भाबु थिली मो चश्मा मिलिबनी बोली मागो तमे मते जहा भी मागो मु आज तमको सब किछि देबी काहे कि ना तमे मो चश्मा मते देइछ चिल्लो दीदी मो दुई दिन हला जम्मारो किछि खाइनी आउ जंगल रे बे खाद्यर बहुत अभाव अछि तमे जदि गोटे आंबो मते खाइबा को दियंत मु दुई चारि दिन से आंबो खाइ रहि जांती एई ने मिनु चढ़ै गोटे आंबो ए आंबोटा खाइ सरिला परे तू आउ आसी आंबो नै जिबु धन्यवाद चिल्लो दीदी मु एबे आसुछि तापरे मीनू चढ़े चिल्लठारु आंब ने खुशी खुशी रे ता बसा को चली जाए आउ ता बसा रे जाए से आंब को खाऊ थाए सेही समय रे काळू काऊ सेही रास्ता रे जाऊ थाए आउ से मीनू चढ़े को आंब खाइबर देखी दिए मीनू तू ए आंब कोठ पाइलु सारा जंगल रे तो चिल्लर गोटी आंब गछ अछि आउ से ता आंब गछरु गोटी आंब खाइबा को काहा को भी दउनी जाइलो काळू भई चिल्लो दीदी का चश्मा हजी जायथिला आउ से चश्मा को मु नै तांका पाख को जायथिली आउ से चश्मा देखि से खुशी होई गले आउ खुशी होई मते गोटे आंब खाइबा को देले आउ कहिले जेते बेले मो आंब सरी जिवो मु आउ जाय आंब आनी खाइ परिबी एक कथा सुणी काळू काउ जोरे लागी जाय जाइलो मिनु आमे सब भोकरे अछु तू एठी बसे आंब खाऊ था काळू काउ एमिति कहि सेठारु रागी चली जाए आउ घर को जाए ता स्त्री गोरी को सब कथा कहे जाइलो काळू आ माने से बूढ़ी चिल्ला को बिना चश्मा रे किछि भी देखा जायनी काळू जदी आमे चिल्लर घर पाखे जाए लुचि बसिबा आउ से बूढ़ी चिल्ला जते बेले चश्मा को काढ़ी देबो सेतेले आमे जाए ता आंब गछरु आंब चोरी आनिबा आउ आमर खाद्य अभाव भी रहिबोनी मु जानिथिली मो स्त्री आमो दि जणकर खाइबा पई किछि ना किछि उपाय करिवो तापरे राती हे जाय हेले से राती रे काळू आउ गोरी काउ न सोई सेमिति चाहि रहंती केते बेले सकाळ हेले से माने चिल्लर आंब बगीचा रु जाय आंब चोरी करिवे सकाळ हेबा मात्रे काळू आउ गोरी काउ चिल्लर आंब गछ पाखरे लुचि बसंती बहुत दिन हेलाणी मो भौणी संगे रे मोर देखा हेइनी जदि मु ए आंब बगीचा को छाडी चले जेबी ताहेले सब पक्षी आसी मो गछरु आंब खाई जेबे ना मते मो भौणी को कहा हतरे खबर दे एठा को डकाइबा को पड़िबो आउ से आसीले मन भरी एठी आंब खाई जेबो एमिति कहि बूढ़ी चिल त चश्मा को टिके तळे रखि दिए आउ सेतिकी बेले लुचि रहिथिबा काळू आउ गोरी काउ मध्यरु काळू काउ जाई बूढ़ी आंब गछरु दुईटी आंब नै चली आसे आउ से आंब को जाय निज बसार नै खाती जाइलु गोरी आमे बे सब दिन एया करिबा से बूढ़ी चिल्लो को तो किछि भी देखा जाउनी आउ आमे बिना परिश्रम रे मीठा मीठा आंब भी खाइबा
हाँ कालू तमे ठीक कही छो एबे हमको परिश्रम करबा किछि भी दरकार नै ता पर दिन सकाळ होई जाय आ मिन्नू चढ़ई कुहे चिल्लो दीदी कहितले आउ आंबो नबा पाई मु जाउची एबे त मो आंबो सरी गलाणी मु चिल्लो दीदी को पाखरो आउ गोटे आंबो नै आसीबी एमिति कही मिन्नू चढ़ई बूढ़ी चिल्लो पाखो को चली जाय चिल्लो दीदी बहु जोर भोक लगुला आ मु सेति पाई तुम पाखो को चली आसली चिल्लो दीदी मते गोटे आंबो दियो मिन्नू चढ़ई तमे आंबो नहीं जा हेले मोर गोटे काम अछि कोन तमे मो पे से काम करि देबो कोह चिल्लो दीदी तमरो कोन काम अछि मु करि देबी मिन्नू चढ़ई मो भौणी सहित देखा करबा को मोर भारी मन होउछि तू जदि टिके जाई मो भौणी के खबर दे दियंतु से काली आसी मते देखा करि जायंता आ मो गछरु आंबो भी खाइना हां चिल्लो दीदी तमे चम्मारो भी व्यस्त होनी मु एबे जाउछि तुम भौणी के खबर दे आसीबी ता परे मिन्नू चढ़ई बूढ़ी चिल्लो ठारु गोटे आंबो नै शीघ्र चली जाए आ बूढ़ी चिल्लोर भौणी घर रास्ता मिन्नू चढ़ई की पूरा जणा थाए मिन्नू चढ़ई शीघ्र जाई चिल्लोर भौणी घरे पहुंची जाए छोट चिल्लो दीदी तुमको बड़ा चिल्लो दीदी कही छंदी तुम्हें ताको देखा करबा पई खाली जीवो अरे चढ़ई मते बहुत खुशी लागिला मो भौणी तुमको मते डाकीबा को पठेई छी एमिते भी मो भौणी सो देखा करबा को मोर भारी इच्छा होतला हाउ ठीक अछि मो काली जाई मो भौणी पखरे पहुंची जीवी ता परे मिन्नू चढ़ई चिल्लोर भौणी पखरे खबर पहुंचे निज जंगल को फेरु थाए सेही समय रे काळु आ गोरिकाउ चिल्लोर आंबो गछरु आंबो नै जाउ थांती आ मिन्नू चढ़ई मध्य तांको पछे पछे काळु काउर घर पाखो को चली जाए काळु भाई मो देखि छी तमे दुई जण चिल्लो दिंगा आंबो बगीचार आंबो चोरी करि आसी छ सेइटु कोन हला तू जदी चिल्लो को कहितबु छोटा चढ़ई ताहल त जीवन रो मारि देबी नाही गोरी दीदी मोर कोन दरकार मु चिल्लो दीदी को कहिबी हेले चिल्लो दीदी कहुतिले जदी के तांगा आंबो गछुर आंबो चोरी करी खाए आउ से जानती ताहले से पक्षी को से मारि देबे जदी माड़ खाइबर अछि ताहले आमे खाइबू तू त व्यस्त होबा किछ दरकार नै तू त घर को जा तापर मिन्नू चढ़ई सेठारु अपमानित होई चली जाए आउ त बसारे जाई आंबो खाउ थाए सेही समय रे झुन्नू परा मिन्नू चढ़ई पाखु को चली आसे मिन्नू मते भी भूक लागुची कोन तू तो आंबो को मते टिके खाइबा को दबु हां हां झुन्नू दीदी एई निया तमे भी ए आंबो रो अल्प खाई दियो झुन्नू दीदी तमे जानी छ मु आज से काउ मानु को देखिले छे से माने चिल्लो दीदी को बगीचा रो आंबो चोरी करी छंदी जदी चिल्लो दीदी के एटा जणा पड़िवो ताहाले चिल्लो दीदी से दुई जण को बहुत मारिबे एईटा को नुवा कथा की से काळु आ गोरी काउ तो बहुत तर बहुत पखी गडा रो माड़ खाउ छंदी तांकर प्रकृति तो चोरी करिबा सी बदली बे कोठु आरी भीतर राती होई जाए आ राती पई गोटे सुंदर सकाळ होए सकाळु सकाळु बूढ़ी चिल्लो ता बसारे बसी थाए आ सेही समय रे बूढ़ी चिल्लोर भौणी चली आसे काळु ए अल्प अल्प आंबो केते चोरी केणु थिबा मु भाबुतली आमे आज बहुत आंबो चोरी करिबा आ मु बापा घर जंगल को चली जाई सेठारे आमे बसी खाइबा कोन कहउछ तमे काळु हां गोरी मु भी सही कथा भाबुतली केते अल्प अल्प आंबो चोरी करिबा छोटी मो मन बहुत दुख थिला आ सेति पई मो मिन्नू चढ़ई हतरे तते डकाई पठेली हां दीदी मते भी तो कथा भारी मन पडुथिला आ आंबो खाइबा को तमर भारी इच्छा थिला छोटी तू टिके बसारे बसी था मो टिके नदी रो पानी पी दे आसुची तापर आमे मिसे के आंबो खाइबा तापर बूढ़ी चिल्लो नदी को पानी पीबा को चली जाए आ छोटो चिल्लो बूढ़ी चिल्लोर बसारे बसी थाए हेटि काळु बूढ़ी चिल्लो एबे चश्मा को गाड़ी रखी छी चालो आमे एबे जल्दी जिबा आ आज मु भी तमो संगरे जिबी आ आमे सब तक आंबो एका संगरे तोळी आनीबा तापोरे काळु आ गोरिकाउ जते बेले आंबो खाइबा को जांती सेत्ति की बेले छोटो चिल्लो से दुई जण को निजे पंजारे झांपी पकाए आ सेही समय रे बूढ़ी चिल्लो मध्य आसी जाए अरे छोटी कथा कोन तू ए दुई जण को कोन पे धरिजु जाइलो दीदी तू गल्ला परे ए दुई जण आंबो चोरी करबा को आसीथिले आ मु तांको धरि छी कोन ए दुई जण कर एते सास मो आंबो गछर पुनी चोरी
ତାପରେ ଆଉ କ'ଣ, ଛୋଟ ଚିଲ ଓ ବଡ଼ ଚିଲ ଦୁହେଁ ମିଶି କାଳୁ ଆଉ ଗୋରିକାଉକୁ ବହେ ଛେଚିଲେ। ଛୋଟି, ସେ ଦୁଇ ଜଣକୁ ନେଇ ଚାଲ, ତାଙ୍କୁ ଏ ଗଛରେ ବାନ୍ଧି ଭଲ କି ବାଡ଼େଇବା। ତାପରେ ଛୋଟ ଚିଲ ଆଉ ବଡ଼ ଚିଲ ଦୁହେଁ ମିଶି କାଳୁ ଆଉ ଗୋରିକାଉକୁ ଗଛରେ ବାନ୍ଧି ଦିଅନ୍ତି। ଆଉ ସେହି ସମୟରେ ମିନୁ ଚଢ଼େଇ ସେଠାକୁ ଚାଲି ଆସେ। ଚିଲ ଦିଦି, ଦୟାକରି ସେମାନଙ୍କୁ ଛାଡ଼ି ଦିଅ। ମିନୁ ଚଢ଼େଇ, ତୁ ତ ଜାଣିଛୁ ମୁଁ ଚୋରକୁ ଘୃଣା କରେ ଆଉ ଚୋରକୁ ବି ମାରିଦିଏ। ଚିଲ ଦିଦି, ଦୟାକରି ସେମାନଙ୍କୁ ଛାଡ଼ି ଦିଅ, ସେମାନେ ଆଉ କେବେ ବି ଚୋରି କରିବେନି। ଠିକ୍ ଅଛି ମିନୁ ଚଢ଼େଇ, ତୁ କହୁଛୁ ବୋଲି ଏ ଦୁଇ ଜଣକୁ ମୁଁ ଛାଡ଼ି ଦେଉଛି। ହେଲେ ଯଦି ଏମାନେ ଆଉ କେବେ ବି ଆସି ମୋ ଆମ୍ବ ଗଛରୁ ଆମ୍ବ ଚୋରି କରନ୍ତି, ତାହେଲେ ଏମାନଙ୍କୁ ମୁଁ ମାରିଦେବି। ତାପରେ ଛୋଟ ଚିଲ ଓ ବଡ଼ ଚିଲ କାଳୁ ଆଉ ଗୋରିକାଉକୁ ଛାଡ଼ି ଦିଅନ୍ତି। କାଳୁ ଆଉ ଗୋରିକାଉ ଶପଥ କରନ୍ତି ଯେ ସେମାନେ ଆଉ କେବେ ଚୋରି କରନ୍ତିନି। ଏହି କାହାଣୀରୁ ଆମକୁ ଏହା ଶିକ୍ଷା ମିଳିଲା ଯେ ଚୋର କେବେ ନା କେବେ ଧରା ପଡ଼ିଥାଏ। ସାଙ୍ଗମାନେ, ଏମିତି ନୂଆ ନୂଆ କାହାଣୀ ଦେଖିବା ପାଇଁ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲ ନିକି କାର୍ଟୁନ ଟିଭିକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦିଅନ୍ତୁ। ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ। ରାତି ପାଇଲେ ରଙ୍ଗର ପର୍ବ ହୋଲି, ସେଥିପାଇଁ ଜଙ୍ଗଲର ସବୁ ପକ୍ଷୀମାନେ ଭାରି ଖୁସି ଥାଆନ୍ତି। ଆଉ ସେଇ ଜଙ୍ଗଲରେ ମିନୁ ଚଢ଼େଇ ଓ ଝୁନୁପାରା ଗୋଟିଏ ଗଛ ଉପରେ ବସି କଥା ହେଉଥାନ୍ତି। ଝୁନୁ ଦିଦି, ଏ ବର୍ଷ ହୋଲିରେ ଆମେ ସମସ୍ତେ ଆମ ଘରକୁ ଭଲ ଭାବରେ ସଜେଇବା ଆଉ ସବୁ ପକ୍ଷୀମାନେ ମିଶି ବହୁତ ହୋ ହାଲ୍ଲା କରି ରଙ୍ଗ ବି ଖେଳିବା। ହଁ ହଁ ମିନୁ, ତୁ ଠିକ୍ କହିଛୁ, ମୁଁ ଏମିତି କରୁଛି। ଜଙ୍ଗଲରୁ ତାଜା ତାଜା ଫୁଲ ଆଣି ସବୁ ପକ୍ଷୀଙ୍କ ଘରେ ଆଣି ସଜେଇ ଦେଉଛି, ଆଉ ତୁ ଆଉ ମିଟୁ ଶୁଆ ଯାଇ ପାଖ ଜଙ୍ଗଲରୁ ହୋଲି ପାଇଁ ଯାହା ସବୁ ଜିନିଷ ଦରକାର ସବୁ ନେଇ ଆସିବ। ହଁ ଛୁନୁ ଦିଦି, ହେଲେ ତମେ ସମସ୍ତଙ୍କ ଘରକୁ ଭଲ ଭାବରେ ସଜେଇଥିବ। ହଁ ହଁ ମିନୁ, ତୁ ଯା, ମୁଁ ମୋ କାମ ଭଲରେ କରିବି। ତାପରେ ମିନୁ ଚଢ଼େଇ ମିଟୁ ଶୁଆ ପାଖକୁ ଚାଲିଯାଏ। ଆଉ ସେଇ ଜଙ୍ଗଲରେ ଗୋଟିଏ କାଉର ପରିବାର ରହୁଥିଲେ। ସେ କାଉଟା ପ୍ରକୃତରେ ବହୁତ କଳା ଥାଏ, ହେଲେ ତାକୁ ସବୁ ଜଙ୍ଗଲର ପକ୍ଷୀମାନେ ଗୋରି ଗୋରି ଡାକୁଥାନ୍ତି। ସେଥିପାଇଁ ସେ ଗୋରି କାଉର ଭାରି ଗର୍ବ ହୋଇଯାଇଥାଏ ଆଉ ସେ ନିଜକୁ ସୁନ୍ଦରୀ ଭାବୁଥାଏ। ଗୋରି କାଉର ସ୍ୱାମୀ କାଳୁ କାଉ ସେ ଗୋଟେ ବଡ଼ ଚୋର ଥାଏ, ସେଥିପାଇଁ ଗୋରି ଯାହା କୁହେ ସିଏ ଗୋରି କଥା ମାନି ଚଳୁଥାଏ। ଗୋରି, ତତେ କ'ଣ ଜଣା ନାହିଁ କାଲି ହୋଲି ବୋଲି ଆଉ ସବୁ ପକ୍ଷୀମାନେ ହୋଲି ପାଇଁ ସବୁ ସଜଡ଼ା ସଜଡ଼ି କଲେଣି। ଆମେ ଏବେ ରଙ୍ଗ ପାଇଁ ଯାଉଛୁ, ତୁ ଆସେ ଆମ ସହ ବି ରଙ୍ଗ ପାଇଁ ଯିବୁ। ମିଟୁ, ତତେ କ'ଣ ଜଣା ନାହିଁ ପୁରା ଜଙ୍ଗଲରେ ମୁଁ ଗୋଟେ ସୁନ୍ଦରୀ ପକ୍ଷୀଟିଏ, ମୋ ପରି ସୁନ୍ଦରୀ କେହି ନାହାନ୍ତି। ଆଉ ମୁଁ ଯଦି ହୋଲି ଖେଳିବି ତାହେଲେ ମୋ ସୁନ୍ଦରତା ସେ ହୋଲିରେ ହିଁ ନଷ୍ଟ ହୋଇଯିବ। ତମେ ଯାଅ, ମୁଁ ହୋଲି ଖେଳିବିନି। ଗୋରି ଦିଦି, ବର୍ଷକୁ ଥରେ ତ ହୋଲି ପର୍ବ ଆସେ, ଆଉ ଆମେ ସମସ୍ତେ ରଙ୍ଗ ଖେଳିବା, ମିଠାଇ ବି ଖାଇବା ଆଉ ସମସ୍ତେ ମିଶି ବହୁତ ମଜା କରିବା। ମିନୁ ଶୁଆ, ତମେ ଯାଇକି ରଙ୍ଗ ଖେଳ, ଆମର ରଙ୍ଗ ଖେଳିବାର ଇଚ୍ଛା ନାହିଁ। ତମ ଇଚ୍ଛା ତମେ ଯାହା କରୁଛ କର, ଆମେ ଯିବୁନି। ତାପରେ ମିନୁ ଚଢ଼େଇ ଓ ମିଟୁ ଶୁଆ ସେଠାରୁ ଚାଲି ଯାଆନ୍ତି। ବାହାରି ଆସିଲେ ରଙ୍ଗ ଖେଳିବାକୁ, ମୁଁ କାଲି ଯାଇ ପାହାଡ଼ ପାଖରେ ଲୁଚି ଯିବି, ଆଉ ଯଦି କୋଉ ପକ୍ଷୀ ମୋତେ ରଙ୍ଗ ପକେଇବାକୁ ଆସେ ତାହେଲେ ସେ ମୋତେ ଖୋଜି ପାଇବନି। ମିନୁ ଚଢ଼େଇ ଓ ମିଟୁ ଶୁଆ ପାଖ ଜଙ୍ଗଲକୁ ଚାଲି ଯାଆନ୍ତି ରଙ୍ଗ ଆଣିବା ପାଇଁ। ଆଉ ସେ ପାଖ ଜଙ୍ଗଲରେ ବହୁତ ରଙ୍ଗ ଦୋକାନର ପଡ଼ିଥାଏ, ଆଉ ହୋଲିରେ ଯାହା ଯାହା ଦରକାର ସେସବୁ ଜିନିଷ ବି ସେଠାରେ ମିଳିଯାଏ। ଚିଲ ଦିଦି, ଆମେ ଏଇ ପାଖ ଜଙ୍ଗଲରୁ ଆସିଥିଲୁ, ଆମକୁ ହୋଲି ଖେଳିବା ପାଇଁ କିଛି ରଙ୍ଗ ଦରକାର, ଆଉ ଅବିର ସାଙ୍ଗରେ କିଛି ପିଚକାରୀ ମଧ୍ୟ ଦରକାର। ହଁ ହଁ ଚଢ଼େଇ, ମୁଁ ହୋଲି ପାଇଁ ସବୁ ରଙ୍ଗର ଦାମ 50% ଡିସକାଉଣ୍ଟ କରିଦେଇଛି, ତମର ଯାହା ଇଚ୍ଛା ନେବାର ଅଛି ତମେ ନେଇଯାଅ। ଚିଲ ଦିଦି, ଆମକୁ ସବୁ ରଙ୍ଗରୁ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ପ୍ୟାକେଟ୍ ଦେଇଦିଅ, ଆଉ 2-4ଟା ପିଚକାରୀ ବି। ହଁ ହଁ ପକ୍ଷୀ, ମୁଁ ଦେଇଦେଉଛି, ତମ ଜିନିଷ ସବୁକୁ ପ୍ୟାକ୍ କରିଦେଉଛି। ତାପରେ ମିଟୁ ଶୁଆ ଓ ମିନୁ ଚଢ଼େଇ ପାଖ ଜଙ୍ଗଲରୁ ହୋଲି ପାଇଁ ଯାହା ଯାହା ସବୁ ଦରକାର ନେଇ ଆସନ୍ତି। ସେମାନେ ସିଧା ଯାଇ ଝୁନୁପାରା ପାଖରେ ପହଞ୍ଚନ୍ତି। ଆରେ ବା ଝୁନୁ ଦିଦି, ତମେ ତ ଜଙ୍ଗଲକୁ ପୁରା ଫୁଲରେ ସଜେଇ ଦେଇଛ, ଭାରି ସୁନ୍ଦର ଦେଖାଯାଉଛି ଆମ ଜଙ୍ଗଲ। ଆଉ ହଁ ଝୁନୁ ଦିଦି, ଆମେ ବି ପାଖ ଜଙ୍ଗଲରୁ ତାଜା ତାଜା ରଙ୍ଗ ନେଇ ଆସିଛୁ, ଏ ବର୍ଷ ହୋଲିରେ ବହୁତ ମଜା ହବ। ଆରେ ମିନୁ, କ'ଣ କାଳୁ ଆଉ ଗୋରିକାଉ ତମ ସାଙ୍ଗରେ କେହି ବି ପାଖ ଜଙ୍ଗଲକୁ ରଙ୍ଗ ଆଣିବାକୁ ଯାଇନଥିଲେ? ନାଇଁ ଛୁନୁ ଦିଦି, କାଳୁ ଆଉ ଗୋରିକାଉ କହିଲେ ସେମାନେ ଏ ବର୍ଷ ହୋଲି ଖେଳିବେନି, ହୋଲି ଖେଳିଲେ କାଳେ କୁଆଡ଼େ ଗୋରିକାଉର ରଙ୍ଗ ଅସୁନ୍ଦର ହୋଇଯିବ ଆଉ ସେ ଜଙ୍ଗଲରେ ଅସୁନ୍ଦରୀ ପକ୍ଷୀ ହୋଇଯିବ। କ'ଣ, ସେ କାଳିକାଉ ଆହୁରି ଅସୁନ୍ଦରୀ ହୋଇଯିବ? ରହ, ଏ ବର୍ଷ ସେ କଳା କଳା କାଉମାନଙ୍କ ଦେହରେ ମୁଁ ନାଲି ରଙ୍ଗ ଲଗେଇବି।
जाइलो झुनु दीदी देखि कि से गोरिकाउ को रंग बोलिबो नहले से गोरिकाउ तमो ऊपर पड़ी जीव। तापोरे संध्या होई जाए आ से माने समस्त निज घर को चली जायंती। मामा मामा तमे कोन मो पै रंग आनी छ? हां हां कुकु मो तो पै सब आनी छ, रंग आनी छ, अबीर आनी छ, पिचकारी आनी छ, तो खेलिबो। मामा मामा चलो आमे जल्दी सोई पड़ीबा और सकाळ होले समस्त एकडी होली खेलिबा। आरी भितरे राती होई जाए आ मिन्नु चढ़ई कुकु निजे बसारे सोई पड़ंती आ राती पाई गोटे सुंदर सकाळ होए। सकाळ सकाळ मिट्टू सुआ झुन्नु पारा पाखु को चली जाए। झुन्नु दीदी सकाळ होलानी तमो निद कोन ए जाए भांगिनी? नाही रे सुआ राती रे को सोई छी मुजे एबे सकाळ उठिबी होली खेलिबा पाई मो आखिरे निद नाही। हाउ हाउ छनी दीदी जल्दी आस सेपटे मिनु चढ़ई हम को अपेक्षा करथिबो तापरे आमे समस्त खेल पड़ीबा बुझबा। आउ सेपटे मिनु चढ़ई निजे पुओ कुकु को धरी घर बाहर ठिया होई थाए। आउ किछि समय भितरे झुन्नु पारा ओ मिट्टू सुआ सेठा को चली आसंदी। मिनु तोर सब काम सरी लेंगी आस आमे समस्त जल्दी ए खेल पड़ीबा को चली जिबा। जाइलो कि मिट्टू मोर पा केत्ते बळु काम सरी लेनी मो पो कुकु आखिरे काली रात रे चम्मा भी निद न थाए केते बेले सकाळ होबो आ से जाई होली खेलिबो। तापर से माने समस्त खेल पडिया पाखु को चली जांती। खेल पडिया टाकु तो भारी सुंदर रे सजेई थांती समस्त। आ किछि समय भितरे जंगल रे सब पक्षी सेठारे एकाठी होई जांती आ से माने परस्पर सहित तो होली खेलंती। कुकु कुकु जल्दी आ मो झुनु दीदी को धरी छी तू तांको रंग करि दे। तापर सब पक्षी माने मिसी झुनु पारा को पूरा नाली रंग रे नाली करि दियंती। आउ से माने एमिति होली खेली होली रे मजा नउ थांती। हेले सेपटे गोरी आउ कालु काउ गोटे पहाड़ पाखरे होली न खेलिबा पई लुचि बसी थांती। देखिलो कालु से पक्षी मानकर हल्ला गुला एठेई भी सुना जाउ छी तमे चुपचाप सोई पड़ो नहले जदि से पक्षी माने जानिबे आमे एठी रे अछु बोली से माने से हमकु भी रंग करि देबे। जाइलु गोरी मोर तो भारी इच्छा होछ रंग खेलिबा को। हेई टिकाळु तमकु कोन टिके लाज नै से छोटो चढ़ई मानक सहित तमे जे रंग खेलिबो। गोरी आउ कालु काउ एमिति बसी पहाड़ पाखरे कथा होतांदी। हठात से पहाड़ ऊपर गोटे पत्थर खसी आसी गोरी काउ रो लांज ऊपर पड़ी जाए। हेई टिकाळु मो मरी गली मते टिके बंचाओ कालु। गोरी तो व्यस्त होनी तू मरिनु खाली जा तो लांज ऊपर पत्थरडा पड़ी जाईची। एपट पो जीवन गलाणी आ सेठी तमे ठिया होई छो जल्दी काढो। तापर कालु काउ से पत्थर को जेते चेष्टा करे हटाए पई हटाए पारे ना। हेटी गोरी ए पत्थर को मो एकुटिया हटेई पारुनी ए पत्थर को हटाइबा को हेले मते जंगल रो सब पक्षी मो डाकीबा को पड़िबो। तू था मु जाऊ छी जंगल रो सब पक्षी को डाकी आनीबी। तापर कालु काउ देरी न करी शीघ्र चली जाए पक्षी माने खेलुतिबा खेल पड़िया पाखो को। मिन्नु तो भाउजो गोरी ऊपर पत्थर पड़ी जाई छी तमे समस्त आस से पत्थर को हमें बाहर करिबा। हेले कालु भाई गोरी भाऊ जो दियो रे पत्थर केमेति पड़िला से तो तमो घरे थिला ना। अरे नाही मिनु से रंग खेलिबोनी बोली पहाड़ पाखरे लुचि बसीथिला आ गोटे पत्थर ता ऊपर पड़ी गला। गोरी रंग न खेलिबा पई पहाड़ पाखरे लुचिला एबे ता अवस्था कोन हैला देखो। हौ चालो समस्ते गोरी गाव को से पत्थर पाखर बाहर करिबा। तापर सब पक्षी माने गोरी गाव पाखु को चली जांती। हेटी गोरी तू जदी आमो संगरे रंग खेलिबू ताहाले जाई आमे समस्ते मिसी तो पूरे पत्थर को बाहर करिबू। हो हो छुन दीदी मो तमो संगरे होली खेलिबी दया करी मो पर पत्थर को बाहर कर। तापर सब पक्षी माने मिसी गोरी गाव ऊपर से पत्थर को बाहर कर दियंती। तमो समस्त को बहुत बहुत धन्यवाद आ तमो समस्त मते क्षमा कर दियो मु तमो सहित एते जो खराब व्यवहार करी छी ए वर्ष ठारु मु सब वर्ष तमो संगे ही होली खेलिबी। एति की बेले छुन्नु पर गोरी का उदिया रे पिचकारी रे रंग मारी दिए। गोरी दीदी वर्ष को धरे होली पर्व आसु छी आ आमे माने जदी होली खेल न खेली बाहर लुचिबा ताहाले को होली रे मजा आमे नेई परिबा। तापर सब पक्षी माने मिसे जग